thank you to each one who are coming for this coverage. I congratulate Mr. Akhilesh Singh for creating this wonderful platform, Pride of India. And I'm very happy that people should recognize their good work. I wish all the best to him and thank you very much. Thank you. Thanks, sir. Thank you, sir. Abhi, hello, finally. Yes, my moral, Akhilesh Singh for creating this wonderful event today at Kohinoor Hotel. My moral support to him for Pride of India. And I'm very happy that people should recognize their good work during Corona time. And I wish all the best that people should come forward and do this kind of event. Thank you very much. Thanks. I'm so grateful. Awards jo hai hume khushi dete hain. It's like motivation for actors. So I'm so happy. और जब भी आपको इस तरह का अवार्ड से नवाजा जाता है तो इतना मोटिवेट आपको बहुत अच्छा लगता है, बहुत खुशी होती है. और यू नो इतनी बारिश में भी हम लोग आए हैं अवार्ड लेने, इट मीन्स अ लॉट टू अस. सो इट्स वेरी गुड एंड आगे भी और अवार्ड्स मिलते रहेंगे. आप क्या ट्रायल के बारे में जानना चाहूँगा, नया कॉस्ट्यूम आप पेंट किया है, कौन से डिजाइनर से आपने लिखे? डिजाइनर जो है वो दिल्ली का है एंड आशीष. और मैं जानना चाहती हूँ शिल्पा शेट्टी से कि वो अपनी पीआर टीम को इतना ज़्यादा महत्व क्यों देती हैं. मतलब उन्हें सामने आकर जो पीड़ित महिलाएं हैं उनके प्रति थोड़ी बहुत सहानुभूति दिखानी चाहिए, लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ किया नहीं. Hi, so we are promoting our small business setup platform that we are introducing, I Support Your Business. It's a platform to support and empower small businesses across the country. तो हम लोग एक platform create कर रहे हैं और पूरे pan India में बहुत जल्द हम लोग ये launch कर रहे हैं और already हमारा नवी मुंबई से chapter launch हो गया. तो stay tuned क्योंकि small businesses economy को बहुत सहायता देती है और इसके लिए हम लोग small businesses के लिए. Thank you so much. Please follow us on Instagram, I Support Your Business. Thank you. नमस्कार, मेरा नाम सुदेश सलावर है, मैं गोवा से हूँ. ये अवार्ड मुझे मिला है बेस्ट डांस कोरियोग्राफी कंपटीशन इन डांस आर्ट्स करके हमारा ग्रुप है. थैंक यू सो मच मुझे ये अवार्ड के लिए. थैंक यू सो मच. थैंक यू. थैंक यू. Thank you for Pride of India to honor this award. Definitely this award means to me as our industry which is infra and it has been awarded with this kind of award. Definitely it is a big moment for us and there are a lot of people who I thank the chief for this award and I was lucky I was able to get this award. My achievement with my team has taken everything to the next level. Once again thank you very much. Jenu Sarai was the team who has definitely made the qualification and everything come to the picture. After going through all, we made the success to get this award. Thank you very much. I congratulate A1 Gold Tea. This is really fantastic tea. I am a tea totaler. I congratulate Mr. Akhilesh Singh for allowing him to associate with this event. I appeal to everybody, please try A1 Gold Tea. Go into the Google, tag A1 Gold Tea and please try. You will appreciate the best tea in India. Thank you very much. Thank you. Sir, what do you say about getting the Pride of India Icon Award and about Akhilesh Singh? सीधे देखे हिंदी बोलिए ना. हाँ तो इंग्लिश में बोलिए. कैसा लग रहा है आपको प्राइड ऑफ इंडिया का जीत के और अखिलेश सिंह का क्या कहना चाहेंगे? सबसे पहले तो मैं थैंक्स कहना चाहूँगा अखिलेश जी को जिन्होंने इस प्राइड ऑफ इंडिया आइकन अवार्ड से सम्मानित किया है और ये अपने आप में एक सबसे अनुभव है. और वो भी इनके सारे जो आइकॉन्स हैं इंडिया के, शर्लिन चोपड़ा हुई है, अर्चना कुछ नाम है, ममाली मल्होत्रा, इतने सारे सेलिब्रिटीज के बीच में अपने आप को सम्मानित करवा पाना अपने आप में एक सुखद अनुभव है. थैंक यू. हेलो, इनका भाई
हेलो नाउ यू से अब चालू करो ना बात कांग्रेचुलेट हेलो यू हैव टू से Thank you so much, Akhilesh ji, for inviting me today. And so I'm feeling so proud and honored to be in front of all of you. Thank you for my sponsors, Heineken, Golden Tea, Gold Tea, A1 Gold Tea, one of the best Gold Tea. And Heineken ko jawab hi nahi hai. We all know about it. So guys, now I'll tell you something about myself. I'm coming up with a singing competition. It's going to be all for the freshers. And with me, Rahul Prajapati is one of them. He's a jury member. He would like to say something about himself. उसके लिए आप क्या स्टेप उठाते हैं उसको
इसके अलावा मैं नेशनल ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन की नेशनल एडवाइजर सेक्रेटरी हूँ, जहाँ पर जितने भी ह्यूमन बीइंग अपने इंडिया में हैं, जैसे हर कोई एक इंसान, उसके राइट्स क्या होते हैं, उसे वो राइट्स का फ़ायदा मिलता है या नहीं मिलता है, वो सब चीज़ों के लिए हम उनको राइट्स दिलाते हैं। अगर हम एक घर में देखें डोमेस्टिक वायलेंस होता है, तो सिर्फ डोमेस्टिक वायलेंस लेडीज़ के साथ ही नहीं होता है, जेंट्स के साथ भी होता है। क्या हम इसके ऊपर भी ध्यान देते हैं कि किसी लड़की के साथ अगर गलत व्यवहार हो रहा है, तो हर कोई ये कहता है कि आदमी ने ही गलत किया है, इसलिए लड़की के साथ गलत हो रहा है। क्या हम उसके तह तक जाते हैं कि जब लड़की ने अगर कोई चीज़ की है, मैं एक लड़की हूँ इसका मतलब ये नहीं है कि मैं हर लड़की के लिए बुरा बोलूँगी, लेकिन एक लड़की दूसरे लड़की के लिए भी जिम्मेदार होती है। तो मैं ये चाहूँगी कि जब ह्यूमन राइट्स की बातें होती है, तो आप हर किसी ने हर ह्यूमन्स के बारे में सबसे पहले सुनना चाहिए, उनके बारे में एक सहमति देना चाहिए और उनके बारे में अपना मत रखकर उनको उनका हक दिलाना चाहिए। तो यही मेरा एक छोटा सा काम है जो मैंने शुरुआत किया है दिल्ली से लेकर अपने मुंबई और पुणे में, और जिसका नाम है इंटरनेशनल वुमेन राइट्स एसोसिएशन, जिसमें हम वुमेन्स को सपोर्ट करते हैं। सिर्फ वुमेन्स को सपोर्ट करना ही हमारा एक काम नहीं है, वुमेन्स को सपोर्ट करने के लिए मेंस हमेशा आगे आते हैं, तो हम मेंस को भी सपोर्ट करेंगे। फिलहाल हम ऐसे लोगों को हेल्प कर रहे हैं, अगर आप रोड से चलते हुए किसी मेंटल जो लोग होते हैं, जैसे जिनका मानसिक स्थिति बराबर नहीं है बट बिना कपड़े से वो रोड पर चल रहे हैं, तो प्लीज़ आप हमें कॉन्टेक्ट करिए, उनको हम सहायता करते हैं, उनकी बीमारी से लेके उनकी फैमिली तक हम उनको हेल्प करते हैं, और उनके फैमिली को उनको सोकर या उनको आश्रम देके सहायता करते हैं। हमारे एनजीओ का नंबर है 8551873923। मेरा नाम है मेघा, धन्यवाद। अखिलेश जी फॉर गिविंग मी सच अ बिग ऑनर एंड ऑलवेज सपोर्टिंग हैडीकेन, हू हैज ऑलवेज सपोर्टेड इन ऑल माय इवेंट्स। आई एम रियली फील प्राउड टू बी विद हिम एंड थैंक यू टू ऑल ऑफ यू, थैंक यू सो मच। थैंक यू जितने भी इवेंट्स वो करेंगे तो उनके लिए बहुत बहुत बधाई आप, धन्यवाद। थैंक यू। अलग ही फीवर चलता है तो उसके लिए मैं बहुत एक्साइटेड। एंड व्हाट्स गोइंग ऑन प्रोफेशनल फ्रंट, एनी प्रोजेक्ट यू आर वर्किंग राइट नाउ? माय सीरीज इज कमिंग, वैक्सीन टाइम शो पर किसी एंड ट्रैवल कर रही हूं, सुपर एक्साइटेड फॉर दैट एंड आने वाले वक्त में मैं बहुत जल्दी अनाउंस करूंगी मैं कौन सी सीरीज का मेकिंग इट्स मेक सीरीज एंड वेरी हैप्पी फॉर दैट। थैंक्स। थैंक यू मैम। कैसे से इस अवार्ड को लेकर कैसे लग रहा है अपने जीवन में? ये अवार्ड को लेके बहुत खुशी हो रही है मुझे, और थैंक यू आप सबका, आप लोगों ने मुझे इतना प्यार दिया और अवार्ड के काबिल और अपने जिनको मैं बहुत बहुत थैंक्स बोलना चाहूँगी। और सबसे बड़ी बात ये है कि अवार्ड मिलना हर किसी को नहीं मिलता है, और ये मैं बहुत खुश होती हूँ जो मुझे यहाँ मिला है, मेरे सारे इंडिया सबको थैंक यू बोलूँगी और मुझे देखते रहिए। In the Pride of India Icon Award and about Akhilesh ji who has organized the award, yeah, can I check again, how are you feeling right now? I'm very happy, I'm excited because see I'm just a beginner, I've just started my journey, and you know to find this kind of support, you know, appreciation at such a small young age when I'm just in the beginning of my journey, it obviously means a lot, because you know supporting new talent is something that you know not many people do, and I'm very glad that you know I got this beautiful trophy, and I'm going to give you guys a lot more, you know, to celebrate in the coming future. Sir, your father has won so many awards in his career, itne awards jeete hain unhone, yaad hai aapko pehli baar jab aap gaye the unke saath kisi award function mein? एक फनी किस्सा ये है कि मेरे डैड को 5 फिल्मफेयर अवार्ड्स मिले, सो मैं बचपन से ही आई यूज़ टू प्ले विथ हिज फिल्मफेयर अवार्ड्स, एंड एक बार टीवी पे मैंने देखा वो यू नो सेम फिल्मफेयर का वो फंक्शन दिखा था टीवी पे, तो दैट्स व्हेन आई रियलाइज्ड कि यू नो इट्स द सेम अवार्ड दैट माय डैड हैज गॉटन, आई यूज़ टू थिंक ऑफ देम एज टॉयज, बट अभी मेरे को उस चीज़ की वैल्यू समझ आई है, तो अभी समझ आ रहा है कि 5 फिल्मफेयर अवार्ड्स कमाना बहुत बड़ी बात है, तो मुझे भी वैसे And what's going on professional front? You are featuring a music video, so what's going on in that? Yeah, there are a couple of music videos that are coming up. Abhi Sarega Vatsa bhi kar raha hu. I'm doing one with Saban Productions as well. And uske alawa Agaz Entertainment ke saath I'm doing two songs. I'm
hopefully going to announce something very, very huge in the coming week itself, because I'm due to sign something that's a game changer. So just, you know, fingers crossed, after blessings, DJ, something good comes up in the next week. And lastly, Divya winning the, you know, OTT platform, Big Boss. How was the suggestion and the decision regarding that? Yeah, मैंने OTT का एक भी एपिसोड नहीं देखा. Honestly, मैं झूठ नहीं बोलूँगा. But I'm very happy that Divya won, because I saw a few जो Instagram पे clippings and all आते. She was fighting an independent, you know, game. She played a very independent game, and she was alone. And I think, you know, she deserved it. And I think people voted for her, which means that, you know, she was a public favorite. मुझे जो अवार्ड मिला है अर्जुन अवार्ड, उसके लिए फिर नेचर्स जिमनेट हॉलीडे होम इगतपुरी को मिला है. नेचर्स जिमनेट हॉलीडे होम बहुत ही एक खूबसूरत रिसोर्ट है, जिसमें 1200 रिसोर्ट है अपने आप में. 1200 रिसोर्ट राजा महाराजा लोग कैसे पहले कॉटेजेस में रहते थे, रिसोर्ट में कैसे बना के रहते थे. ये रिसोर्ट इतना बड़ा है, और अपने आप में अगर आप देखेंगे इगतपुरी का सबसे बड़ा स्विमिंग पूल, इगतपुरी का सबसे बड़ा स्विमिंग पूल नेचर्स जिमनेट. तो आप लोगों से उम्मीद है कि आप इसको जरा हाईलाइट करोगे और आगे बाद में कॉल करता हूँ. स्टेट ऑफ इंडिया आईकॉन अवार्ड 2021 में शामिल हुए, आए और अपना समय निकाला शोभिका चौधरी और वेरोनिका वान और ऐसी तमाम अर्चना कोचर और ऐसे तमाम सेलिब्रिटी भी आए जो यहाँ पे अपने लोग आए. बड़ा अच्छा लगता है जब आपके किए हुए कार्यों को लोग सराहते हैं, तो डेफिनेटली खुशी होती है अंदर से. और वही हुआ कि आज आए लोग खुश होके गए और कार्यक्रम अच्छा रहा और बड़े ही सक्सेसफुली कार्यक्रम हुआ. तो इसमें आप लोगों का भी बहुत योगदान है, आप लोगों को भी मैं बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा. और काम करते रहो, चलते रहो, आगे चलते रहो. और अखिलेश जी, ये भी जानना चाहूँगा कि आपने पार्क घोष को इन्वाइट किया था उनका ऐसे अटैक और उधर पहले, क्या करना चाहिए, कितनी दुख की बात है. वही मैं कहना चाह रहा हूँ, कहना चाहूँगा कि बहुत बुरी बात है, बहुत बुरी बात है. ऐसा नहीं होना चाहिए. किसी भी महिला के ऊपर अगर इस तरीके का अत्याचार होता है, वो भी खास करके मुंबई जैसे शहर में इस तरीके का होता है, तो ये बहुत ही निंदनीय है. और जो लोग इस तरीके का कार्य करते हैं, अच्छा नहीं है. ये महिलाओं को तो कम से कम महिलाओं को मुंबई इसीलिए जाना जाता है कि महिलाएं यहाँ सुरक्षित हैं. बाकी गाँव खेड़े में कहीं होता होगा कुछ ऐसा छोटा मोटा चोट, उसका नहीं कर सकते, लेकिन मुंबई शहर में तो महिलाएं सुरक्षित महसूस करती हैं अपने आप को. लेकिन इस तरीके के छोटे छोटे जो कार्य हैं, छोटे छोटे जो काम ये हो जाते हैं, ऐसे घटनाएं हो जाती हैं, पूरे मुंबई को शर्मसार कर देती हैं. जैसे अभी हाल ही में साकीनाका में जो हुआ, वो भी बहुत बुरी बात है, बहुत दुखद बात है कि इस तरीके का किसी ने किसी महिला के साथ इस तरीके का परिवर्तन किस दुनिया में हो. लोग अवेयर है, दुनिया आज लोग अवेयर चुके हुए, जागरूक हो चुके हैं, फिर भी इस तरीके का कार्य करते हैं जो घिनौना कार्य करते हैं, बहुत बुरी बात है. खैर ठीक है, चलते चलते बस यही कहना चाहूँगा कि मेरा अवार्ड सक्सेस रहा, बहुत अच्छा लगा, बहुत लोग आए, बहुत लोग सराहे. तो बहुत बहुत लास्टली आपके दिल के लाडले पोते का जन्मदिन था, उसके लिए बताइए कितनी खुशी मिल रही है. हाँ, रियांश का जन्मदिन था आज, तीसरा बर्थडे था उसका. फर्स्ट बर्थडे में मेरे ख्याल से बहुत सारे लोग इसमें हैं जो शामिल थे पहले वाले बर्थडे में भी, और दूसरा बर्थडे कोविड के कारण हम लोग नहीं मना पाए थे, और तीसरा बर्थडे आज यहाँ पे मनाया गया कोहिनूर कॉन्टिनेंटल अंधेरी लिस्ट में.
फाइव स्टार होटल है और यहाँ सेलिब्रेशन किया गया, तो सुनने में फिल्म प्रोड्यूसर और डायरेक्टर भी बनने वाले हैं, फिल्म रिलीज करने वाले हैं कोई जी? हाँ, कुछ पाइपलाइन में है चीज़ें, बस इसी अवार्ड शो को लेके मैं कर नहीं पा रहा था, बट अब फ्री हो गया हूँ। 5 तारीख को और मेरा अवार्ड है JW मेरिट में, ये 5 अक्टूबर को, तो करने के बाद फिर वही सी फिल्म पे लगेगा, 2 महीना में कंप्लीट होके जनवरी वगैरह में कंप्लीट करके रिलीज वगैरह करेंगे, जनवरी फरवरी तक रिलीज होगी। मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी अखिल जी को, जो मुझे एज ए टीम उन्होंने लिया है। इसके पहले भी मैंने कहा था, मैंने अखिल जी के साथ पहले भी एक अवार्ड शो कर चुकी हूँ और बहुत खुशी होती है जैसे जैसे उनका प्रोग्रेस होता है, आगे बढ़ते हैं और कामयाबी, और मैं चाहूँगी, दुआ करूँगी कि उनको और कामयाब मिले और ऐसे शोज करें और ऐसे अवार्ड और हमें बुलाते रहें। मैं इनको इंट्रोडक्शन दे देना चाहता हूँ, गोल्डन A1 गोल्टी। आज ये मेरे पार्टनर रहे कार्यक्रम के और लोगों को जिन्होंने भी इनका चाय किया बहुत ही अच्छा था, आप लोगों ने भी मेरे ख्याल से बहुत इसमें से रिएक्शन आया मुझे कि चाय गोल्ड वन टी बहुत बेहतरीन है, और बस ऐसे चाहूँगा कि आगे भी आप सपोर्ट करते रहें। कुछ कहना चाहेंगे बस, जो आज सर ने हमारे सबके लिए एक मिलन बहुत बड़ा किया है, जो कि हम सबके लिए एकता करके हमको सबको अपने पास बुला लिया, ये बहुत बड़ी बात है। ऐसे ही ये आगे बढ़ते रहे, हम पीछे पीछे इनका साथ देते रहे। थैंक यू सर।